बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों वीवो V9 का चार्जिंग का स्विचन है। स्विचन हमारा इसके नेट से होता हुआ नीचे वाली साइड पे एक पॉइंट है। इस पॉइंट से होता हुआ ट्रैक ऊपर वाली साइड पे देखें एक कैपेसिटर है, इसके नीचे दूसरा कैपेसिटर है, इसके साथ एक रजिस्टर है। यहाँ से होता हुआ ट्रैक इस आईसी में जा रही है, हमारी वोल्टेज प्रोटेक्शन आईसी है। इससे आउटपुट ट्रैक ये दो कैपेसिटर है, इनमें से होता हुआ ट्रैक इस आईसी में जा रही है, हमारी चार्जिंग की आईसी है। हमारे वीबस के 5 वोल्ट इस आईसी में इन होते हैं, वीबट के बनकर इस कैपेसिटर पर आउट होते हैं। इस कैपेसिटर से होता हुआ ट्रैक नीचे एक दूसरा कैपेसिटर है। यहाँ से होता हुआ ट्रैक नीचे वाली साइड पे कोड रजिस्टर है, साथ दो कैपेसिटर है, इसके साथ दो डायोड है। यहाँ से होता हुआ ट्रैक नीचे वाली साइड से इस पॉइंट से सीधा हमारे बैटरी कनेक्टर पे जा रहा है।